भाई ये लड़का अपने बड़े भाई से कहता है भैया मुझे पायलट बनना है, मुझे प्लेन ला के दो। फिर इसके भाई ने जो इसे कहा ना, उसे सुन के आप भी अपने बड़े भाई से कुछ भी नहीं कहोगे, बस यही कहोगे कि भैया वो जो सब्सक्राइब का बटन दिख रहा है उसे कोई दबाता क्यों नहीं है। अबे साले, भैया मुझे भी पायलट बनना है, मुझे प्लेन ला के दो। चूजे, तू पागल है? पायलट बनने के लिए पढ़ाई की जरूरत पड़ती है, प्लेन की नहीं। मैं कुछ नहीं जानता, मुझे प्लेन चाहिए। मैं तुझे प्लेन दिला तो दूंगा, लेकिन उससे पहले तुझे अपने आप को साबित करना पड़ेगा। ठीक है, आपको पैसे ही चाहिए ना, मैं कमा कर लाता हूँ। जैसे ही ये लड़का कमाने के लिए जा ही रहा था, तभी अचानक भाई वहाँ पे तेरे भाई का एक्सीडेंट हो गया है। क्या? चूजे, ये क्या हो गया तुझे? अगर तूने अपने भाई को प्लेन चलाना सिखा दिया होता तो आज वो जिंदा होता। क्या बोलूं मैं इस पे?